अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक होंगे। आज की आपको मंडी बताएंगे अंडे के बारे में कि आज का जो अंडे का रेट है वो क्या है और आज जो सेल है वो किस रेट पे जो अंडा वो सेल हो रहा है। आपने जो हमारी वीडियो को टोटल वॉच करनी है, टोटल देखनी है। आपको वीडियोज़ के बारे में काफ़ी कुछ है जो सीखने के लिए मिलेगा और आपको जो है काम करना है या किसी भी सेल्समैन है तो उसके लिए ये वीडियोज़ हैं वो काफ़ी मुफीदमंद होंगी। तो आज की जो मार्केट थी वो आज तकरीबन बेहतर थी। मार्केट कल की निस्बत जो आज की मंडी चल रही थी वो काफ़ी बेहतर थी। और उसके अलावा जो सेल्समैन माल सेल कर रहे थे अपना मार्केट में, आपको उसके रेट के बारे में बताएंगे। और कमाली का जो आज का रेट था, कमाली में आज जो माल हैं वो सेल हुए हैं वो तकरीबन 5,600 रुपये के हिसाब से जो सेल हुए थे। और आगे जो सेल्समैन और ट्रेडरों ने सप्लाई दी थी वो 5,700 5,800 यहाँ तक का जो सप्लाई दी थी। ये देख सकते हैं हमारे पास भी जो माल है वो नील हो गया। तो आज इंशाल्लाह ताला रात टाइम हमारे पास जो माल आएगा और फिर दोबारा से हमारे पास जो गोदाम में माल आ जाएगा और आगे भी डिलीवरी देनी है हमने। जो हमारी रात के टाइम जो हमारी गाड़ियाँ आती हैं और रात टाइम जाके डिलीवरी देंगे, क्योंकि ईद का करके कुछ लड़के हमारे शॉर्ट थे, वो अभी आए नहीं हैं, अभी काम पे नहीं आए और कुछ आए हैं, इसलिए जो हमारी 2 गाड़ियाँ हैं वो अभी आ रही हैं। तो जब हमारी जो वर्कर हैं, जो लड़के हैं, लोडर हैं, वो सारे पूरे हो जाएंगे तो फिर जो हमारे पास माल है वो रूटीन का आना शुरू हो जाएगा। इस वक्त जो माल की तेज़ी है, माल की जो सेल है वो भी बेहतर है। वो इसलिए क्योंकि लोगों के पास जो माल थे वो ख़त्म थे। अभी जो दोबारा से लोगों ने माल है वो लेना परचेज़ करना शुरू किए हैं, जिसकी वजह से जो अंडे की मंडी है वो बेहतर हो गई है। मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में, सारी वीडियोज़ में बताया था कि जो अंडे की मंडी है वो बेहतर होगी। तो देख सकते हैं कि अभी जो अंडे की मंडी है वो बेहतर हो गई है। तो जो एक अभी जो पंजाब का रेट है, सेल्स रेट है, जिस रेट पे सेल्समैन ने अपना माल है वो सेल करना था, वो था 6,330 रुपये रेट है। ये देख सकते हैं कितना बढ़ा है ईद के बाद। जब ईद के बाद ये रेट बढ़ना शुरू हो गया, तो अभी इस वक्त 6,330 रुपये जो रेट है इसका चल रहा है। और ये सेल्समैन 6,000 में तकरीबन 6,000 यहाँ तक जो पेटी है वो उतार रहे हैं, कुछ लेस दे रहे हैं, कुछ लेस नहीं दे रहे। अगर 6,000 की भी पेटी सेल्समैन उतारता तो उसे भी इस वक्त 200-300 रुपये जो एक पेटी में से जो बच रहा है, अगर 200-300 रुपये बचेगा तो अब वो ज़्यादा माल सेल करेगा तो उसे जो प्रॉफिट आएगी, अगर कम माल बेचेगा तो उसे प्रॉफिट है वो बहुत कम आएगी। आप देख सकते हैं कि 300 रुपये जो पेटी में से बच रहा है। बाकी पहले देख सकते हैं, पहले की निस्बत अब जो इसमें लेस है वो कम है, पहले इसमें जो लेस थी वो ज़्यादा थी। मैंने बार बार आपको वीडियोज़ में बताया था कि जो इसकी लेस है वो क्लोज़ होती है, इसका जो रेट है वो चेंज होता है, बढ़ता है, कम होता है। इसलिए मैं कहता हूँ आप डेली बेस पे मेरी वीडियोस देखा करें, आपको जो काफ़ी फ़ायदा होगा, क्योंकि आपको रेट की समझ आएगी, आपको मंडी की समझ आएगी। जब आपको मंडी की या रेट की समझ आ जाएगी तो फिर अपना जो आप काम है वो कर सकते हैं। क्योंकि ये काम समझना, इस काम को समझना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप काम को समझेंगे तो फिर जो आपको जो है काम का पता लगेगा कि जो अंडे का काम है वो कैसा है। क्योंकि इसका जो रेट है वो डेली बेस का, डेली बेसिस का अप और डाउन होना होता है। इसके तीनों रेट हैं, जो तीनों रेट इसके अप और डाउन वो लाजमी होते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये जो लड़का है इसने जो माल है वो सप्लाई देने के लिए अपना जाना है। ये जो मोटरसाइकिल पे जो लड़के जाते हैं ये अपना छोटी छोटी दुकानों पे, छोटे छोटे बाज़ारों में चले जाते हैं, यहाँ से जो रेट है वो अच्छे रेट मिल जाते हैं। और जो गाड़ी है हमारी, गाड़ी में हम गाड़ी पे चले जाते हैं। जो बड़े बड़े शॉप्स होते हैं, सेल्समैन होते हैं, उन्हें जो माल उतारने के लिए हम चले जाते हैं। वहाँ पे ऐसा होता है कि रेट हमें होल सेल रेट पे हमें माल देना पड़ता है गाड़ियों पे। तो वहाँ पे जो हमें ये होता है कि प्रॉफिट कम होती है और छोटी छोटी दुकानों पे जो प्रॉफिट है वो ज़्यादा हो जाती है। जो बड़े माल होते हैं उन पर जो लेस है वो ज़्यादा होती है, क्योंकि उन्होंने माल ज़्यादा लेने होते हैं। अगर आपने भी माल लेने हों तो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। लाहौर में किसी भी जगह माल चाहिए तो हम उन्हें इंशाल्लाह माल है जो पहुँच दे देंगे, क्योंकि काफ़ी सारे लोग हैं उनकी कॉलें आती हैं, भाई हमें आप इस्लामाबाद दे दें, हमें पिशावर दे दें, लेकिन हम अपना जो माल है सिर्फ लाहौर में सप्लाई देते हैं। इसके अलावा जो हम अपना माल है वो नहीं देते। बाकी अगर किसी ने माल लेना हो, खुद आके हमारे से जो माल है वो परचेज़ कर सकते हैं, हम उन्हें जो माल है वो दे देंगे। ये देख सकते हैं, ये जो ट्रेज़ के बंडल हैं ये 120 ट्रे का एक बंडल होता है और ये 10 पेटी का एक बंडल होता है। ये देख सकते हैं, ये भी बंडल है जो खाली पड़े। ये जिसने नया काम स्टार्ट करना है वो ट्रेज़ जो होती हैं वो ट्रेज़ अपनी लें, अपनी ट्रेज़ लेंगे तो वो बेहतर होगा। क्योंकि हम जो फार्मर की ट्रे होती है उसे वापस करनी होती है, अपना माल है वो जो अपनी ट्रे में लेके आना होता है। और ये देख सकते हैं, जब मोटरसाइकिल में माल लोड हो जाए तो उसे अच्छी तरीके से बांध लेना है, क्योंकि कोई जंप वगैरह, कोई खड्डा वगैरह लगे तो जो अंडे हैं वो आपके ना टूटें। ये देखें, ऊपर से जो इसमें रस्सियाँ डाल के जो उसको बांध रहे हैं। बांधने से ये होता है कि जो आपके ट्रेज़ हैं ये भी नहीं हवा में उड़ते और वैसे भी ये टाइट हो जाते हैं। आगे भी आपकी जो मंडी है वो तकरीबन बेहतर होगी।
इसमें जो रेट है वो अप हो रहा है। रेट जब तक अप होगा आपकी मंडी है वो भी अप होगी। तो जिन्होंने अपने माल हैं वो स्टोर लगाए हुए थे, ये उनके लिए अच्छा मौका है। जब जो रेट ऊपर जा रहा है, जब इसका रेट है 6000 के करीब पहुंच जाए जो फार्म रेट है, तो आप अपने जो माल है वो निकाल दें, क्योंकि ज़्यादा लालच अच्छा नहीं होता। आपको अच्छी प्रॉफिट है, अच्छी प्रॉफिट आ जाएगी। जिन्होंने 4500-4600 में लगाए थे, क्योंकि जो मेरी रेगुलर वीडियोस देखते हैं उन्हें तो पता है कि क्या रेट मैंने आपको बताए थे, किस रेट पे मैंने आपको बताया था कि जो माल है अपने वो स्टोर लगा ले। तो बाकी फ़ायदे में रह गए हैं जिन्होंने अपने माल हैं वो स्टोर लगाए थे, क्योंकि इसकी मंडी अप हो रही है। मंडी अप होगी, अपना जो माल है वो सेल कर देंगे, और फिर दोबारा से जब इनका रेट है अंडे का नीचे आएगा या अंडे में इसकी जो मंडी के लूज़ होगी, तो फिर आपको बताएंगे। फिर अपना माल है आप लेके जो स्टॉक कर सकते हैं। जब इसकी मंडी बेहतर हो तो फिर अपना जो माल है आप सेल कर सकते हैं। बाकी शॉप्स में भी अच्छी सेल चल रही है इस टाइम, जो मौसम भी ठंडा है बारिशों की वजह से भी, और वैसे भी जो अंडे की इस टाइम सेल है वो बेहतर है। जब इसकी सेल बेहतर होती है तो फिर इसकी जो मंडी है वो अप होना शुरू हो जाती है, क्योंकि फार्म जो वो नील होना शुरू हो जाते हैं, फार्मों में जो माल वो नहीं होते। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आप अपना जो माल है वो रूटीन का लेकर चलें। आपके पास 1-2 दिन से माल होना चाहिए, 1-2 दिन का माल होना चाहिए। अगर आपकी 10 पेटी की सेल है तो आपके पास 20 पेटी माल है वो होना चाहिए, क्योंकि आपके पास 2 दिन का माल होगा तो आपको टेंशन है वो नहीं होगी। तो ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर लाजमी किया करें। हम देख लें आपके लिए डेली बेस पे कितनी मेहनत करते हैं, आपको जो वीडियोस बना के अपलोड करते हैं। मेरी वजह से कई दोस्तों का जो काफ़ी सारा फ़ायदा होता है, क्योंकि हम आपको वीडियोस इसीलिए अपलोड करते हैं कि किसी भी भाई का जो नुकसान है वो ना हो।